हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। वीक 1 में हमने फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग किया और वीक 2 में हमने अपनी टाइपिंग स्पीड को पुश किया। अगर आपने दोनों वीक्स का शेड्यूल फॉलो किया है तो अब आपका हाथ कीबोर्ड पर बहुत स्मूथली चल रहा होगा। अब बारी है वीक 3 एग्जाम प्रैक्टिस स्टेज की। यहाँ से गेम थोड़ा सीरियस होने वाला है। ये वो स्टेज है जहां आपको सिर्फ टाइपिंग नहीं करनी बल्कि रियल एग्जाम इन्वायरमेंट को सिमुलेट करना है। अब आपका फोकस सीखने से हटकर एक्चुअल प्रेशर के अंदर परफॉर्म करने पर होना चाहिए। इस वीक का टारगेट क्या होगा? वीक 3 के खत्म होने तक आप ये सारे माइलस्टोन्स अचीव कर लेंगे। स्ट्रिक्ट टाइम कंडीशंस के अंदर बिना पैनिक किए कंफर्टेबली टाइप करना, लॉन्गर और कॉम्प्लेक्स पैसेजेस को बिना थके हैंडल करना, सबसे बड़ा स्पीड ब्रेकर बैक स्पेस का यूसेज कम से कम करना, टाइम प्रेशर में भी अपनी एक्यूरेसी को मेंटेन करना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं वीक 3 के डे बाय डे प्रैक्टिस प्लान पे। चलिए देखते हैं कि आपको डे 15 से लेकर डे 21 तक रोज क्या और कैसे प्रैक्टिस करना है। डे 15 एंड डे 16 टाइम्ड टाइपिंग कंट्रोल। इन 2 दिनों में आपको स्ट्रिक्ट टाइम लिमिट्स के साथ प्रैक्टिस शुरू करनी है। टाइमर चालू होते ही अक्सर लोग पैनिक हो जाते हैं, लेकिन आपको काम रहना है। जल्दबाजी बिल्कुल मत करना, एक स्टेडी रिदम बनाए रखना। आपको ऑक्सी पर जाकर 5 और 10 मिनट्स के टाइम्ड एक्सरसाइजेस चुनने हैं, जिसके लिंक्स हमने कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं डे 17 पर, रिड्यूस बैक स्पेस यूसेज। आज का दिन सबसे इम्पोर्टेंट है। आपको अपनी बैक स्पेस की से थोड़ी दूरी बनानी है। बार बार हर छोटी गलती को करेक्ट करने के चक्कर में आपकी स्पीड ड्रॉप होती है। आज फोकस गलती सुधारने पर नहीं बल्कि सेंटेंसेस को स्मूथली बिना रुके कंप्लीट करने पर होगा। डे 18 पंक्चुएशन एंड सिंबल्स प्रैक्टिस। रियल एग्जाम में सिर्फ अल्फाबेट्स नहीं होते, कॉमास, फुल स्टॉप्स, कैपिटल लेटर्स और स्पेशल कैरेक्टर्स आपकी एक्यूरेसी को सबसे ज्यादा खराब करते हैं। आज हम इन्हीं स्मॉल डिटेल्स पर काम करेंगे ताकि पंक्चुएशन से आपका स्कोर नीचे ना गिरे। डे 19 लॉन्ग पैसेज टाइपिंग। टाइपिंग स्टेमिना बिल्ड करना बहुत जरूरी है। अक्सर बच्चे 2-3 मिनट अच्छी स्पीड निकालते हैं और फिर थक जाते हैं। आज हम लंबे पैराग्राफ्स टाइप करेंगे ताकि आप पूरे 10 मिनट का एग्जाम ड्यूरेशन में बिना फोकस खोए और बिना स्पीड ड्रॉप किए टाइप कर सके। डे 20 स्पीड प्लस एक्यूरेसी बैलेंस। अब तक आपने जो कुछ भी सीखा है, स्पीड, कंट्रोल, पंक्चुएशन और लो बैक स्पेस यूसेज, आज उन सभी को एक साथ मिक्स करना है। टाइम्ड प्रैक्टिस के साथ एक ऐसा स्वीट स्पॉट ढूंढिए जहां आपकी स्पीड भी अच्छी हो और एक्यूरेसी भी 95% प्लस बनी रहे। डे 21 फुल मॉक्स सिमुलेशंस। वीक 3 का फाइनल टेस्ट। आज आपको ऑक्सी.ऑनलाइन पर बिल्कुल रियल एग्जाम हॉल की तरह बैठना है। कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं, कोई म्यूजिक नहीं। एक साथ बैक टू बैक फुल मॉक्स सिमुलेशंस दीजिए और देखिए कि एग्जाम प्रेशर में आपका स्कोर क्या आ रहा है। मॉक टेस्ट के लिंक्स भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट टिप्स फॉर वीक 3। इस वीक में रियल ग्रोथ चाहिए तो ये बातें ध्यान में रखना। रियल एग्जाम टाइमिंग। अब बिना टाइमर के प्रैक्टिस करना बंद कर दीजिए। जो भी पैराग्राफ टाइप करें टाइमर के साथ करें। मिनिमाइज करेक्शन। बैक स्पेस दबाने की आदत को धीरे धीरे खत्म करिए। गलती होने पर पैनिक होकर बार बार मत रुकिए। थर्ड पॉइंट, डोंट पैनिक ऑन मिस्टेक्स। अगर एक गलती हो भी जाए तो उसे भूल कर आगे बढ़िए। अगला वर्ड सही टाइप करने पर फोकस करें। फोर्थ, मेंटेन रिदम। लास्ट पॉइंट है बिल्ड एंड्योरेंस। लंबे पैसेजेस को एक ही स्ट्रेच में बिना ब्रेक लिए टाइप करने की आदत डालें और देखें आपकी स्पीड और एक्यूरेसी कैसे इंप्रूव करेगी। अगर आपने इस शेड्यूल को स्ट्रिक्टली फॉलो किया तो डे 21 तक आपको खुद में ये अपग्रेड्स दिखेंगे। टाइम टेस्ट देते वक्त जो डर लगता था वो खत्म हो जाएगा। बार बार होने वाली रिपीटेड मिस्टेक्स ड्रास्टिकली कम हो जाएंगी। लॉन्गर पैसेजेस को देखकर आप नर्वस नहीं होंगे। आपका फोकस शार्प रहेगा। आपके वर्ड पर मिनट ग्राफ पूरे 10 मिनट तक स्टेबल रहेगा। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने वीक 3 सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हम एंटर करेंगे आपके फाइनल फेज में, वीक 4 फाइनल प्रिपरेशन स्टेज। वहाँ हम फोकस करेंगे फाइनल रिवीजन, पीक स्पीड 35 प्लस वर्ड पर मिनट को टच करने पर और अल्ट्रा रियलिस्टिक फुल एग्जाम सिमुलेशंस पर, ताकि आप एक्चुअल एग्जाम में टॉप कर सकें। तब तक के लिए आप ऑक्सी.ऑनलाइन पर जाइए और अपना वीक 3 का शेड्यूल लाइव कर दीजिए।
वहाँ आपको ये सारे टूल्स मिल जाएंगे। डेडिकेटेड SSC CHSL मॉक सिमुलेशन टेस्ट ऑन करंट टॉपिक्स जो आपको हेल्प करेंगे और अच्छे से प्रैक्टिस करने में। फ्री ऑनलाइन वर्ड पर मिनट चेकर, एक्यूरेसी एंड पंक्चुएशन एक्सरसाइजेस। प्रैक्टिस करते रहिए, कंसिस्टेंसी ही की है। सी यू इन वीक 4 गाइड। तब तक के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना और हमें कमेंट करके जरूर बताना आपकी प्रैक्टिस कैसी चल रही है। बाय बाय, थैंक यू।